अगर आपके और आपके घर में किसी ने गलती से ज्यादा कफ सिरप पी लिया है तो ये कितना खतरनाक हो सकता है, आइए जानते हैं 20 सेकंड में। अगर किसी ने हल्का ओवरडोज लिया है तो उसको सुस्ती, बेचैनी और नींद जैसा लग सकता है। लेकिन अगर ओवरडोज ज्यादा हो गया हो तो ऐसे में दिल की धड़कनें तेज होना, बीपी फ्लक्चुएट होना और सांस फूलने जैसी गंभीर समस्याएं हो सकती हैं। ऐसे में आपको क्या करना है, पेशेंट को जगाए रखना है और हॉस्पिटल और डॉक्टर के पास पहुंचने तक ज्यादा से ज्यादा पानी पिलाना है ताकि समस्या और गंभीर ना हो सके। ऐसे छोटे मगर इंफॉर्मेटिव शॉर्ट्स और चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।